Hello students, 13th chapter A Boy's Song. This poem is going on. Students, we have completed 2 stanza. Students, now a brief explanation in Hindi. Okay? Because I set no snare. Students, in this poem, poet tells about bird's freedom. पोएट यहाँ बर्ड की फ्रीडम आज़ादी के बारे में बात कर रहा है. बर्ड्स मीन्स पक्षियों की आज़ादी के बारे में बात कर रहा है. बट लीव देम फ्लाइंग फ्री बिकॉज आई सेट नो स्नेयर बट लीव देम फ्लाइंग फ्री. हियर पोएट टेल्स दैट कि वह क्या है कि पक्षियों के लिए कभी जाल नहीं बिछाता. स्नेयर मीन्स होता है जाल. बट लीव देम फ्लाइंग फ्री, वो पक्षियों को कैसे छोड़ देता है? फ्रीडम छोड़ देता है, फ्री छोड़ देता है उड़ने के लिए. ऑल द वर्ड्स ऑफ द एयर मीन्स स्काई में जितनी भी वर्ड्स हैं, जितने भी पक्षी हैं, बिलोंग्स टू मी. बिलोंग्स मीन्स होता है रिलेटेड. वो क्या है? पोएट से रिलेटेड है. टू मी मीन्स हियर पोएट से है. ओके. एंड आई मीन्स ऑल्सो पोएट. ओके. I is used here for the poet. Okay. All the words of the air belongs to me. जो आकाश में जितने भी स्काई में पक्षी हैं वो सब किससे रिलेटेड हैं? पोएट से रिलेटेड है, पोएट से संबंधित है, रिलेटेड है. क्यों रिलेटेड है सब? बिकॉज द पोएट डज नॉट सेट स्नेयर फॉर द वर्ड्स. क्योंकि पोएट क्या है, कभी भी पक्षियों के लिए जाल नहीं बिछाता है. वो कैसे छोड़ देता है? उन्हें फ्री छोड़ देता है. इसीलिए सारी वर्ड्स किससे रिलेटेड हैं? पोएट से रिलेटेड हैं. ऑल वर्ड्स ऑफ द एयर बिलोंग्स टू मी. इस स्काई की जितनी भी वर्ड्स हैं वो किससे रिलेटेड है? पोएट से रिलेटेड है. ओके. फ्रॉम द ब्लू टिट ऑन द स्लो टू द ईगल ऑन द हाइट. स्टूडेंट्स, फ्रॉम द ब्लू टिट, यहाँ पे इस इन दिस स्टैंजा पोएट टू वर्ड्स के एग्जाम्पल देता है. वन वर्ड छोटी सी वर्ड ब्लू टिट एंड बड़ी वर्ड ईगल. दोनों का यहाँ पे एग्जाम्पल देता है. ब्लू टिट जो कि एक कटीले प्लम के पेड़ की झाड़ी पर बैठती है. स्लो मीन्स कटीला पेड़ होता है ना, जो कटीली झाड़ी होती है बेर की. ब्लू इज ब्लैक प्लम ट्री की जो कटीली झाड़ी होती है उस पर बैठने वाली ब्लू टिट. टू द ईगल ऑन द हाइट. एंड द ईगल जो कहाँ उड़ता है? फ्लाई हाई इन द स्काई, जो स्काई में बहुत ऊंचाई पे उड़ता है, उसका उदाहरण देता है. दोनों का उदाहरण देता है. और यहाँ पे उदाहरण इसलिए दिया है उसने क्योंकि इस वर्ल्ड में चाहे कोई छोटा हो चाहे कोई बड़ा हो, सबको कैसे रहना पसंद है? आज़ादी से रहना पसंद है. कोई भी पिंजड़े में रहना पसंद नहीं करता. इसलिए यहाँ पर कवि ने टू बर्ड्स का एग्जाम्पल दिया है. अनकैग्ड दे कम एंड गो फॉर माई डिलाइट. यहाँ पर पोइट कहता है कि वो क्या है? आज़ाद हैं, अनकैग्ड हैं. ओके. वो कैद नहीं है. कौन कैद नहीं है? ब्लू टिट एंड ईगल. इसलिए वे क्या कर सकते हैं? आ और जा सकते हैं. कम एंड गो फॉर माई डिलाइट. वो पोइट के आनंद के लिए, पोइट के जॉय के लिए कभी भी आ सकते हैं और जा सकते हैं, क्योंकि वो क्या है? आज़ाद हैं. क्योंकि पोइट कभी भी उन्हें क्या नहीं करता? पोइट कभी भी उन्हें जाल में, उनके लिए जाल नहीं बिछाता और नहीं उन्हें कभी कैद करता है. इसलिए वो पोइट के डिलाइट के लिए, पोइट की जॉय के लिए, आने और जाने के लिए हमेशा क्या है? फ्री हैं. ओके स्टूडेंट्स, थर्ड स्टैंजा. एंड सो द सनवर्ड वे आई सोअर ऑन द ईगल्स विंग्स and in my heart all day the blue tit sing. Students, sunward means towards the sun. Okay. And soar means to rise and fly in the sky. Okay, students, in this stanza poet says that and so the sunward way means towards the sun. In this stanza, the poet says that he fly high in the sky on eagle's wings. Soar on the eagle's wings. Soar means होता है to rise and fly in the sky. And here the poet tells that
पोएट सेज दैट ही फ्लाइंग हाई, क्या कर रहा है, फ्लाई हाई कर रहा है, ऑन द ईगल्स विंग्स, ऑन द ईगल्स विंग्स मीन्स ईगल के विंग्स पर। वो ऐसे इमेजिन कर रहा है पोएट कि जैसे ईगल उड़ रहा है ना ऊंचाई पर, तो वो अपने आप को भी ईगल के साथ साथ ऊंचाई पर उड़ने के लिए, ऊंचाई पर उड़ते हुए इमेजिन कर रहा है। वो ऐसे इमेजिन कर रहा है कि जैसे वह भी ईगल के साथ उड़ रहा हो। ओके, एंड इन माई हार्ट ऑल डे द ब्लूटिट सिंग्स। The poet says that he feels blue-tit song in his heart all day. The poet feels blue-tit sings his heart all day. यहाँ पे पोइट कह रहा है कि जैसे वो ऐसे फील कर रहा है कि जैसे जो ब्लू-टिट है, वो छोटा सा पक्षी है, वो स्काई में उड़ रहा है और उसको ऐसा प्रतीत होता है, उसको ऐसा फील हो रहा है कि ब्लू-टिट उसके हार्ट में सारा दिन गा रही है, कोई सॉन्ग गा रही है। ठीक है, ही फील्स ब्लूटिट सॉन्ग ऑन हिज पोएट ऑल डे, ऑन हिज हार्ट ऑल डे। उसे सारा दिन ऐसा फील हो रहा है कि जैसे ब्लूटिट का सॉन्ग उसके दिल में, उसके हार्ट में ब्लूटिट सिंग कर रही है। स्टूडेंट्स, इन थर्ड स्टैंजा the poet imagines poet imagines कि he fly high in the sky on the eagle's wings and he feels that blue-tit song on his heart all day। ब्लूटिट के सॉन्ग को अपने हार्ट में ऑल डे, सारा दिन वो फील कर रहा है। उसे ऐसा लग रहा है कि ब्लूटिट उसके हार्ट में गाना गा रही है, उसके सॉन्ग को अपने हार्ट से फील कर रहा है। सो स्टूडेंट्स, दिस पोएम गिव्स अस अ मोरल लेसन। इस पोएम से हमें एक मोरल लेसन मिलता है। वी शुड नॉट स्नेयर फॉर द बर्ड्स, हमें पक्षियों के लिए जाल नहीं बिछाना चाहिए। वी शुड लीव देम फ्लाई फ्री, हमें उन्हें आज़ादी से उड़ने देना चाहिए। हमें उन्हें कभी भी कैग्ड नहीं करना चाहिए, उन्हें हमेशा अनकैग्ड रहना चाहिए। वी शुड नॉट कैग बर्ड्स, वी शुड प्रीफर द कंपनी ऑफ नेचर। फ्रीडम इज डियर टू ऑल बीइंग्स। In these words, all being loves their freedom. Okay, students. So, this poem is completed today.